आते हैं। बुरहानपुर में एक निर्माणाधीन पुल पर काम चल रहा था, बेस उसका तैयार होना था, पिलर लगना था, लेकिन इस बारिश की वजह से वो पुल जिस पर की काम चल रहा था वो पूरी तरह से गिर गया। नुकसान हुआ तो अलग, लेकिन सवाल इस बात को लेकर क्या गुणवत्ता को लेकर समझौता किया गया, क्या कहीं भ्रष्टाचार या घोटाला हुआ है, क्योंकि 2 करोड़ 24 लाख की रकम इसके लिए आवंटित की गई थी इस पुल को बनाने के लिए। लेकिन इस बारिश में जो पुल का हाल हुआ है वो आपके सामने टेलीविजन स्क्रीन पर। बना